हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे। देखो ये अभी बस की टायर आई है, इसको चेंज करने का है। टायर को मिस्त्री साहब अभी नट खोल रहे हैं। दोस्तों अब टायर को खोला जा रहा है, क्योंकि इसमें ये टायर खोल के दूसरा टायर लगाया जाएगा। ये ट्यूबलेस टायर में बहुत मेहनत लगता है खोलने में। देखो 2 मिस्त्री मिलकर खोल रहे हैं। आप लोगों में से जो लोग अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जल्द से जल्द कर दें, ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे, और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो देखो कैसे खुलती है टायर और कैसे फिट होती है, ताकि आपको ये मालूम पड़े। तो दोस्तों अब जाए खुली है इतना मेहनत के बाद। अब ये डिस्क को अच्छे से साफ किया जाएगा, ताकि इसके अंदर कुछ रहे ना, ताकि खराब हो सके ट्यूबलेस टायर। नहीं तो डिस्क उसको चेक किया जाएगा अभी। अब देखो दोस्तों नारियल तेल आ गया है, इसको लगाया जाएगा इसमें, ताकि बीट अच्छे से बैठ जाए, ताकि इसको बैठाने में दिक्कत उक्कत ना हो, और ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अगर आप लोगों में से अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। ये देखो अभी ये पूरा तेल का लगाना काम हो गया है। अब इसको बैठाया जाएगा। मिस्त्री साहब मेहनत कर रहे हैं बैठाने के लिए। अब हथौड़ी से मारेंगे इस पे। दोस्तों अब आ गए हैं दूसरा मिस्त्री साहब। अब दोनों मिस्त्री साहब मिलके टायर को फिट करेंगे।
वाला टायर जल्दी हो जाता है, फिर पर ये ट्यूबलेस है, इसमें ज़्यादा ही मगजमारी होता है। ये देखो दोस्तों, कोकोनट ऑयल डाला जा रहा है। दोस्तों अभी एक ही तरफ का फिट हुआ है, एक तरफ का नहीं हो रहा है, तो फिर से तेल लगाया जा रहा है। कोकोनट ऑयल इसको बोला जाता है इंग्लिश में, अंदर में और हिंदी में नारियल तेल, ताकि बीट पिछले और अंदर जाए। देखो अब हो ही गया लगभग बीट फिट। अब इसके बाद इसमें हवा मारा जाएगा। देखो 3 मिस्त्री साहब इसमें लगे इसको फिट करने में, कितनी मेहनत लग रही इसमें। दोस्तों इसमें लगभग हवा पूरा फुल हो ही गया है। आप लोगों में से जो लोग अभी तक हमारे बॉम्बे टायर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो जल्द से जल्द कर दे, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुंचे। तो बाय बाय।